إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ اسلامی کیلنڈر کا آخری مہینہ ذی الحجہ شروع ہو چکا ہے، آج اس کی 2 تاریخ ہے۔ یہ مہینہ کئی اعتبار سے بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اس مہینے کے پہلے عشرے کی بڑی فضیلت و اہمیت ہے۔ جو آیتیں میں نے پڑھی ہیں سورہ فجر کی، ان میں اللہ تعالیٰ نے فجر کی قسم کھا کر فرمایا وَلَيَالٍ عَشْر، اور قسم ہے 10 راتوں کی۔ اکثر مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ وَلَيَالٍ عَشْر سے مراد ذی الحجہ کا پہلا عشرہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اس عشرے کی بڑی فضیلت و اہمیت ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان ایام کے اعمال صالحہ دوسرے دنوں کی بنسبت اللہ رب العالمین کو زیادہ محبوب ہیں۔ آپ سے عرض کیا گیا کہ دوسرے دنوں میں کیا جانے والا جہاد بھی کیا ان سے افضل ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، جہاد بھی ان ایام میں کیے جانے والے اعمال صالحہ جہاد سے بھی افضل ہیں، مگر اگر کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتا ہے اور وہ اس حالت میں واپس آتا ہے کہ جو کچھ وہ لے کر گیا تھا سب کچھ اس نے اللہ کے راستے میں لوٹا دیا ہے، خرچ کر دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض ازواج مطہرات سے یہ حدیث منقول ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ذی الحجہ کے 9 دن، عاشورہ محرم اور ہر مہینے میں 3 دن، اور ہر مہینے کے پہلے پیر اور جمعرات کو روزہ رکھنے کی فضیلت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان ایام کے روزے رکھتے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ان ایام میں روزے رکھنے کا ثبوت ہے۔ یہ وہ ایام ہیں جن میں اعمال صالحہ جتنے کیے جائیں وہ کم ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر، دعا، صدقہ و خیرات اور جو بھی اعمال خیر ہیں، اعمال صالحہ ہیں، وہ ان ایام میں انجام دیے جائیں تو دوسرے ایام کے اعمال سے افضل ہیں، بہتر ہیں۔ ان ایام میں تکبیرات کا اہتمام بھی کرنا چاہیے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اسی طرح تکبیرات کے جو بھی صیغے منقول ہیں انہیں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ان ایام میں پڑھنا چاہیے۔ اور 9 تاریخ سے لے کر، 9 کی فجر سے لے کر اور 13 تاریخ کی عصر تک نمازوں کے بعد میں تکبیرات کا معمول ہونا چاہیے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، وقال ابن عباس وذکر اللہ فی ایام معلومات ایام العشر والایام المعدودات ایام التشریق، وکان ابن عمر وابو ہریرہ یخرجان الی السوق
फ़ी अय्यामिल अश्री युकब्बिरानी व युकब्बिरुन नास बितकबीरिहिमा व कब्बरा मुहम्मद इब्न अली खल्फन नाफिला। फरमाते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इन दो आयतों की तफसीर बयान की। वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मालूमात, मालूम दिनों में अल्लाह को याद करो, इससे मुराद ये ज़िलहिज्जा के 9 दिन हैं, यानी पूरा अशरा है, 10 दिन है पहली से लेकर 10 तारीख तक। वल अय्यामुल मादूदात अय्यामुत तशरीक, और अल्लाह ने फरमाया वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मादूदात, मादूद दिनों में, गिनती के चंद दिनों में अल्लाह को याद करो, इससे मुराद अय्याम तशरीक हैं। अय्याम तशरीक 11, 12 और 13 तारीख को कहते हैं। वकान इब्न उमर व अबू हुरैरा, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर और हज़रत अबू हुरैरा, यखरुजान इलस्सूक, बाज़ार की तरफ निकलते थे, फ़ी अय्यामिल अशरी, इन अशरे ज़िलहिज में, इन 10 दिनों के अंदर, युकब्बिरानी व युकब्बिरुन्नास बि तकबीरिहिमा, बाज़ार में सिर्फ इसलिए जाते थे कि तकबीरात पढ़ते थे, और जब वो तकबीरात पढ़ते थे तो उनकी सुनकर बाज़ार में मौजूद लोग भी तकबीरात पढ़ा करते थे। मुहम्मद इब्न अली खल्फुन नाफिला, और एक ताबई है मुहम्मद बिन अली रहिमहुल्लाह, वो नफल नमाज़ों के बाद भी तकबीरात पढ़ा करते थे। इस अशरे में ख़ास तौर पर 9 तारीख के रोज़े की बड़ी अहमियत है। हज़रत अबू क़तादा अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम किया गया यौम आराफा या 9 ज़िलहिज्जा के रोज़े के सिलसिले में, सही मुस्लिम में 2747 नंबर पर यह हदीस है, आपने फरमाया युकफ़िरुस्सनत अल माज़ियत वल बाक़िया, 9 ज़िलहिज का रोज़ा एक साल आइंदा और एक साल गुज़िश्ता के गुनाहों के लिए कफ़ारा हो जाता है, यानी सगीरा गुनाह अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ फरमा देता है। ये वो अशरा है जिसमें ईद उल अज़हा होती है, क़ुरबानी होती है, और इसी अशरे की 9 तारीख को फरीदे हज की अदायगी होती है, तो बहुत सारे आमाल इस अशरे में जमा हो गए हैं, इसी एतबार से ये बहुत फजीलत का हामिल है। क़ुरबानी इस महीने की 10 तारीख को, और उसके बाद 3 दिन 11, 12 और 13, कुल मिलाकर 4 दिन क़ुरबानी के अय्याम हैं। क़ुरबानी इस्लाम का एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए बंदा अल्लाह का क़ुर्ब और उसका तकर्रुब हासिल करता है। क़ुरबानी इबादत है, क़ुरबानी शियार है, और क़ुरबानी हमसे पहली तमाम उम्मतों में राइज थी। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया वलिकुल्ली उम्मतिन जालना मनसका, और हमने हर उम्मत के लिए क़ुरबानी के तरीक़े मुकर्रर फरमाए। आज के दौर में बाद नाम निहाद दानिश्वर ये शोशा छोड़ रहे हैं कि गरीब गुरबत है, गरीब परेशान हैं, और लॉकडाउन की वजह से और इस वबा की वजह से बहुत सारे लोग बेरोज़गार हो गए हैं, तो लोगों को चाहिए कि क़ुरबानी न करके जानवर की कीमत गरीबों में दे दें। ये गलत है, गरीबों की मदद होनी चाहिए, और गरीबों की मदद लोग कर भी रहे हैं, बड़ी तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं, और मज़ीद ज़रूरत है, और ये मसला एक दो दिन का नहीं है, ये अभी महीनों ये सिलसिला रहेगा, और गुरबा की मदद तो 12 महीने का सिलसिला है, लेकिन क़ुरबानी साल में एक मरतबा आती है, और क़ुरबानी का बदला कुछ नहीं है, क़ुरबानी उसी तरह होगी जिस तरह से बताया गया है, ये शियार इस्लाम है, इसका कोई बदल नहीं है। इसलिए कोई आदमी ये सोचे कि मैं क़ुरबानी के कीमत जितने का बकरा या हिस्सा लूँगा बड़े जानवर में, उतने पैसे किसी गरीब को दे दूँ तो क़ुरबानी हो जाएगी, क़ुरबानी नहीं होगी। अच्छी तरह जहन में रख लीजिए, क़ुरबानी करने ही से होगी, और ये शियार इस्लाम है, अलामत है, इस्लामी इबादात में ये अलामत की हैसियत रखती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की ये हिदायत है कि जो आदमी क़ुरबानी का इरादा रखता है उसे चाहिए कि वो ज़िलहिज्जा का चांद नज़र आ जाने के बाद अपने बालों और नाखूनों को न तराशे। उम्मे सलमा रदियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं मन कान लहू ज़िबहुन यज़बहुहु फ़इज़ा उहिल्ला हिलालु ज़िलहिज्जा फ़ला यअख़ुदन्न मिन शअरिही
वला मिन अज़फ़ारिही शैयन हत्ता युदहही। सही मुस्लिम में 5121 नंबर पर यह हदीस है। फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास कुर्बानी का जानवर हो, और बाद दूसरी रिवायात में यह अल्फाज है, वह अरादा अहदुकुम अन युदहिया, तुम में से जो आदमी भी कुर्बानी का इरादा रखता है तो जब वो कुर्बानी यानी ज़िलहिज्जा का चांद देख ले तो वह हरगिज़ अपने बाल और नाखून न काटे यहाँ तक के कुर्बानी कर ले। तो जो लोग कुर्बानी कर रहे हैं उनके लिए ये हुक्म है कि वो अपने बालों को न तराशें और अपने नाखून न काटें। बाल तराशने का मतलब, बाल मुंडवाना या काटने का माना ये है कि वो बाल जिन्हें शरीयत ने काटने का हुक्म दिया है, यानी मूछें, बगल के बाल और ज़ेरे नाफ के बाल या बदन के किसी भी हिस्से के। दाढ़ी मुस्तकिल एक अमल है और ये फरीदा है, ये ऐसा सुन्नत अमल है जो फ़र्ज के दर्जे में आता है। इसलिए कुछ लोग इस अशरे में दाढ़ी शेव नहीं कराते हैं और कुर्बानी के बाद शेव करा देते हैं। तो कुर्बानी के मकसद को फौत कर दिया, जिसने कुर्बानी के साथ दाढ़ी की भी कुर्बानी कर दी उसने कुर्बानी के मकसद को फौत कर दिया। इसलिए दाढ़ी मत मुंडवाइए, दाढ़ी रखिए। ये हम मुसलमानों की शनाख्त है, हमारा यूनिफॉर्म है, हमारी पहचान है, और हमें अपनी तशख़्स को, अपने पहचान को बाकी रखना चाहिए। तो दाढ़ी बिल्कुल न मुंडवाएं, मूछें पस्त करें, बगलों के बाल साफ़ किया करें, ज़ेरे नाफ के बाल लें, नाखून कटवाएं। ये सारी चीज़ें, इनके बारे में हिदायत मौजूद है, लेकिन जो आदमी कुर्बानी का इरादा करता है उसे इन चीज़ों को काटने यानी बगल के बाल, मूछों को तराशना और नाखून को तराशने से रोका गया है। इसी तरह कुर्बानी के सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मामूल था वो ये था कि आप अच्छे फरबे और तंदुरुस्त जानवर की कुर्बानी फरमाते थे। सही बुखारी में और सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है। हज़रत अनस रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि दहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिकबशैन अमलहैन अक्रनैन ज़बहहुमा बियदिही वसम्मा वकब्बरा वबदा रिजलहु अला सिफाहिहिमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो चितकबरे सींग वाले मेंढों की कुर्बानी अपने हाथ से की, बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर आपने पढ़ा और उनके रुखसार पर अपना कदम रखा। इसी तरह सही मुस्लिम में 5091 नंबर पर अम्मा आयशा की रिवायत बयान करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुर्बानी की, जानवर को ज़बह किया तो फरमाया, अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन मुहम्मद व आलि मुहम्मद व मिन उम्मति मुहम्मद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जानवर पर यह पढ़ा, अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन मुहम्मद व आलि मुहम्मद, ऐ अल्लाह इस जानवर की कुर्बानी तेरी बारगाह में पेश कर रहा हूँ मेरी तरफ़ से, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ़ से और आपके घर वालों की तरफ से कबूल फरमा ले। और दूसरे जानवर पर आपने पढ़ा, अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन मुहम्मदिन व उम्मती मुहम्मद, ये कुर्बानी मेरी उम्मत की तरफ से कबूल फरमा ले। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ये था आम तौर पर कि आप एक मेंढा जो तंदुरुस्त होता था, चितकबरा सींगदार, उसकी कुर्बानी फरमाते थे अपने और अपने घर वालों की तरफ से। यहाँ से साबित हुआ कि एक ही कुर्बानी एक फैमिली की तरफ से काफ़ी है, यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आम मामूल था। कुर्बानी के जानवर की उम्र, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है मुस्लिम में 5082 नंबर पर, हज़रत जाबिर रावी हैं, फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तज़बहू इल्ला मुसन्ना इल्ला अय्यासुर अलैकुम जदातम मिनद्दानी। सिर्फ तुम मुसन्ना जानवर कुर्बान करो, मुसन्ना का माना है दो दांत वाला जानवर, दो दांत वाला जानवर ही की कुर्बानी होगी, उससे कम की नहीं। एक साल गुजर जाने के बाद 13 या 14 या 15 महीने का जब जानवर होता है तब वो दो दांत निकालता है। आम तौर पर लोग ये समझ लेते हैं कि एक ही साल का बकरा कुर्बानी के लिए किफ़ायत कर जाएगा, घर का पला हुआ है अजी एक साल हो गया है, ये सही नहीं है। जब तक दो दांत ना आए कुर्बानी के लायक नहीं है वो।
इसलिए एहतियात रखिए, दो दांत वाले जानवर से कम की कुर्बानी ना हो। आपने फरमाया अगर तुम्हें दो दांत वाला जानवर मयस्सर ना हो, बावजूद तलाश के ना मिले, तो फिर मेंढा या दुम्बे का जज़ा, जज़ा कहते हैं एक साल का फरबे हो, उसे आप कुर्बानी कर सकते हैं। बकरी का एक साल का बच्चा कुर्बानी के लायक नहीं है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ने कुर्बानी के जानवरों में अयूब बयान किए हैं कि कौन कौन से ऐब वाले जानवर कुर्बानी के लायक नहीं हैं। हजरत बरा बिन आज़िब रदी अल्लाहु ताला अन्हु की हदीस है अबू दाऊद में 2802 नंबर पर, फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगलियों के इशारे से फरमाया था इस तरह से, अरबा ला तजूज़ु फिल अदाही, चार अयूब जिसमें हों उसकी कुर्बानी नहीं होगी। अल औरा बय्यिनुन औरुहा, काना जिसका कानापन जाहिर हो। वल मरीदा तुबय्यिनुन मर्दुहा, बीमार जिसकी बीमारी जाहिर हो। वल अरजा बय्यिनुन दलउहा, लंगड़ा जिसका लंगड़ापन जाहिर हो। वल कसीरुल लती ला तुनकी, इंतहाई कमज़ोर के उसकी हड्डियों में गूदा बाकी न रहे। ये चार चीज़ें बयान की गई हैं इस हदीस में, ऐसा जानवर कुर्बानी के लायक नहीं है। और इब्ने माजा में हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी एक रिवायत है 3143 नंबर पर, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया था, क्या अमरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन नस्तशरिफल अईना वल उदुना। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया कि जब कुर्बानी का जानवर ख़रीदो तो उसकी आँख और उसके कान अच्छी तरह देख लो। और इब्ने माजा में 3145 नंबर पर हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है, बयान करते हैं कि नहा अन युदहा बिअग़दबिल क़र्नी वल उदुनी, उस जानवर की कुर्बानी से मना फरमाया जिसका सींग टूटा हुआ हो और कान कटा हुआ हो। ये छः अयूब हो गए, चार उस हदीस में हैं, दो हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत में हैं। इसी तरह जैसा कि मैंने ज़िक्र किया कि एक बकरा, एक बकरी या एक हिस्सा बड़े जानवर में, या एक मेंढा या एक दुम्बा एक घर की तरफ से काफ़ी है। हजरत अबू अयूब अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु से हदीस मरवी है तिर्मिज़ी में 1505 नंबर पर, इब्ने माजा में 3147 नंबर पर। हजरत अबू अयूब अंसारी से सवाल किया गया, कई फ़कानत दहाया फ़ीकुम अला अहदि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़ाल कान अर्रजुल फ़ी अहदि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युदही बिश्शाति अन्हु व अन अहलि बैतिही फ़याकुलून व युत्इमून थुम्म तबाहा अन्नास फ़सारा कमा तरा। बहुत अहम हदीस है। फरमाया हजरत अबू अयूब अंसारी से सवाल किया गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारक में कुर्बानी का क्या मामूल था, लोग किस तरह कुर्बानी करते थे। वो फरमाते हैं कि आदमी अपने और अपने घर की तरफ से एक बकरा या बकरी कुर्बान करता था, लेकिन अब तुम देख रहे हो यानी उसी में से खाता भी था और खिलाता भी था। फरमाते हैं फ़याकुलून वयुत्इमून, उसी में से खाता था और उसी में से खिलाता भी था। ثم تباها الناس فسارا كما ترى, लेकिन अब लोगों ने फ़ख्रिया तौर पर, फ़ख्र के तौर पर ज़्यादा करना शुरू कर दिया है और जो कुछ हाल है वो तुम देख रहे हो। तो एक कुर्बानी, एक बकरा, एक बकरी एक घर की तरफ से कुर्बानी के लिए काफ़ी है। अब जो लोग ये कहते हैं कि साहब कुर्बानी न करके उसकी कीमत गरीबों को दे दो, तो ये मसला तो गलत है, कतई तौर पर 100% गलत है। लेकिन इसी के साथ अगर हम इस सुन्नत पर अमल कर लें कि एक फैमिली, एक घर एक ही बकरे की कुर्बानी पर इक्तफा करे और इस सुन्नत को ज़िंदा करे, तो बहुत सारी रकम बच जाएगी। लोग अपने घर में 5-5, 6-6, 8-8, 10-10 बकरे ख़रीद कर लाते हैं, क्या ज़रूरत है।
कि साहब इतने क्यों लिए हैं, कि साहब वो अब्बा हुजूर की तरफ से भी है, अम्मा की तरफ से भी है और एक अल्लाह के रसूल की तरफ से भी है, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये सूरत हाल है। यहाँ जो जिंदे हैं उनकी हालत ख़राब है और जो कुर्बानियाँ साबित नहीं हैं उन पर हज़ारों रुपए आदमी खर्च कर रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बानी करना कहीं साबित नहीं है, किसी एक सहाबी से भी साबित नहीं है। सिर्फ एक रिवायत सारे ज़खीरे हदीस में मिलती है, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, वो भी कमज़ोर और ज़ईफ़ है, ज़ईफ़ रिवायत है, किसी ने भी उसकी तसहीह नहीं की। कि हज़रत अली कहते हैं कि मुझे वसीयत की थी अल्लाह के रसूल ने कुर्बानी करने की, अगर उसे सही भी मान लें तो हज़रत अली के लिए वसीयत थी वो करते थे अगर सही मान लें, लेकिन बकिया किसी एक सहाबी से पूरे ज़खीरे हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बानी का सबूत नहीं है। ताबईन से नहीं है, आइम्मा अरबा से नहीं है, किसी से नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बानी करने के बजाय हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करनी चाहिए, आपकी पैरवी करनी चाहिए, आपके बताए हुए दीन पर अमल करना चाहिए, आपकी सुन्नतों को इख्तियार करना चाहिए। आपसे दिली मोहब्बत का तकाजा भी यही है कि हम इत्तबा करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की मदद करें, नुसरत करें। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी तरफ भेजा कि हम शिर्क से बचें, तौहीद के रास्ते को इख्तियार करें, खुराफात से बचें, सुन्नत के रास्ते को इख्तियार करें। तो सुन्नत पर तो अमल करने के नाम कोरे हम और कुर्बानी के लिए 20,000 का बकरा लेकर चले आए, क्या है ये जी, अल्लाह के रसूल हुजूर की कुर्बानी हो रही है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मतियों से कुर्बानी मतलूब नहीं है, उम्मतियों से ये मतलूब है कि उम्मती नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर चलें, आपके लाए हुए दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, ये मतलूब है। तो मेरे भाइयों एक बकरे पर इक्तफा हो। अच्छा एक और चीज़ भी है, हालात तो सबको मालूम हैं, जो हालात हैं इस वक्त और इक्तसादी हालात, कारोबारी हालात सब लोगों को मालूम है। एक औसत दर्जे का ठीक ठाक बकरा 15,000, हद से हद 20,000 में आ जाएगा आज की महंगाई के दौर में भी। आप 30,000 का क्यों ख़रीद रहे हैं, आप 40,000 का क्यों ख़रीद रहे हैं, क्या ज़रूरत है? पैसे बचाओ भाई, आपके काम आएंगे। और अल्लाह तौफीक दे तो आप पैसे बचाए, अपने ऊपर भी खर्च करें, अपने बच्चों पर खर्च करें और उसी में से गरीबों को भी दें, उसी में से गरीबों की मदद भी करें। लेकिन ये समझ लें कि जो गरीबों की मदद होगी वो कुर्बानी के बदल नहीं है, इस बात को बिल्कुल अपने जहन में साफ रखें। तो पैसा बचाइए, जो शरई जवाबित हैं, कवानीन हैं, उसूल है, उनकी रोशनी में कुर्बानी करें और कुर्बानी में फजूल पैसा बर्बाद न करें। एक जानवर से काम चलेगा, आप 3, 4, 5 क्यों लेकर आते हैं या 2 क्यों लेकर आते हैं? तो इसलिए इन सारे मसाइल पर गौर व फिक्र की ज़रूरत है और अपने पैसे को फजूल चीज़ों में खर्च करने के बजाय सही जगह खर्च करें। ये भी मैं आपसे अर्ज़ कर दूं कि अगर कोई आदमी एक से ज़ायद कुर्बानी करता है तो वो नाजायज़ नहीं है। ये भी समझ लीजिए, कभी कोई आदमी ये बात लेकर यहाँ से जाए कि लो जी उन्होंने तो एक से ज़्यादा को मना कर दिया, नहीं, एक से ज़्यादा भी कुर्बानी की जा सकती है, जायज़ है, दुरुस्त है, कोई गैर शरई अमल नहीं होगा। लेकिन जो सुन्नत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, सहाबा का मामूल था, वो ये था कि एक ही बकरा एक घर की तरफ से वो कुर्बानी करते थे और वही सबके लिए काफ़ी हो जाता था। इसलिए इस सुन्नत को ज़िंदा करें, इसी पर अमल करें। अल्लाह ताला हम सबको दीन को समझने और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। कुर्बानी के और भी कुछ मसाइल हैं, इंशाल्लाह आइंदा जुमे को उसको बयान करेंगे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु काना गफ्फारा।